अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं एक नहायत ही मुफीद कहवा, जो मैं ख़ुद भी घर में इस्तेमाल करती हूँ अपने बच्चों के लिए, और हम लोग भी ख़ुद इस्तेमाल करते हैं। तो ये खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, किसी भी तरह की एलर्जी और आजकल जो वायरस चला हुआ है कोविड-19, तो उसके हवाले से इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए बहुत अच्छा है। कहवे के लिए जो हमने अज्जा लिए हैं, तो चलते हैं इसकी तैयारी की तरफ। ये हमने दालचीनी हाफ़ टी स्पून ली है पिसी हुई, और जिस तरह की दालचीनी हमने यूज़ करी है, क्योंकि दो तरह की दालचीनी होती हैं, यानी सिनेमम होती हैं, तो जो मैंने सिनेमम यूज़ करी है वो मैंने आखिरी वीडियो में मेंशन करी हुई उसकी पिक्चर, तो प्लीज़ मेरी वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और ये मैंने 2 इंच का टुकड़ा अदरक का लिया है। तो दालचीनी के लिए जो मैंने सिनेमम इस्तेमाल करी है वो बहुत लाइट होती है, और ये अक्सर शुगर पेशेंट भी यूज़ करते हैं। तो हाफ़ टी स्पून में हमने 3 कप के करीब कप बनाए थे। तो इस कहवे की तैयारी के लिए आपको क्वांटिटी का अंदाज़ा रखना बहुत ज़रूरी है, और क्वांटिटी के हिसाब से आप चीज़ बनाएंगे तो आपकी चीज़ बहुत परफेक्ट बनेगी और आपके सेहत के मुताबिक होगी। तो ये मैंने हाफ़ टी स्पून सिनेमम पाउडर लेकर इसके 3 कप रेडी करे थे, और ये मैंने हाफ़ टेबल स्पून सौंफ ली है। सौंफ के भी बहुत से फ़ायदे हैं, और सौंफ भी इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए बहुत अच्छी होती है। और ये मैंने हरी इलायची ली है 4 अदद, और हाफ़ लेमन लिया है। और सौंफ में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, गुड सोर्स ऑफ फाइबर होता है। और ये देखें, ये मैंने ड्राई तुलसी लीव लिए हैं। तुलसी लीव को आप घर में भी ड्राई कर सकते हैं। ये मैंने घर में ही ड्राई करे थे, और इनको हम सेव भी कर सकते हैं। तुलसी को बेसल लीव भी कहते हैं, और ये भी इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए बहुत अच्छा होता है। एंटी स्ट्रेस होता है, और एस्थमा, एंटी एस्थमा, रिलीव स्ट्रेस, इम्प्रूव हार्ट हेल्थ, रिलीव हेड ची, इम्प्रूव स्किन हेल्थ, बूस्ट इम्यूनिटी सिस्टम, आई हेल्थ, और बैलेंस हार्मोन्स। इसकी तो अफादियत बहुत हैं, और अदरक का तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था। और ये सब मैंने कहवा अपने बच्चों के लिए बनाया था, और हम इसको हफ्ते में 1-2 दफ़ा ज़रूर लेते हैं, तो हमें काफ़ी फ़र्क रहता है। हमारे हलक भी, कभी हमें ख़राशें होती हैं तो तब भी हम बना लेते हैं, और कभी एलर्जी किसी चीज़ से हो जाती है तो तब भी बना लेते हैं। कभी नज़ला ज़ुकाम, मौसम की तब्दीली होती है तो तब भी बना के पीते हैं। तो आप भी ज़रूर बनाइए अपने बच्चों के लिए, अपने लिए। और ये देखें, अदरक को मैंने बारीक बारीक गोल गोल पीस में मैं काट रही हूँ। तो मैंने वीडियो के आखिर में गूगल से सारी बेनिफिट, जो जिन चीज़ों के बेनिफिट होते हैं, सबको गूगल से सर्च करके निकाल के अपनी वीडियो में शामिल किया है, ताकि कोई भी इस कहवे से फ़ायदा उठाए बगैर ना रह सके। तो जिनको भी कोई कन्फ्यूजन हो तो उसके बारे में आप मेरी दी हुई वीडियो में जो बेनिफिट मौजूद है वो भी पढ़ सकते हैं, और गूगल भी कर सकते हैं, क्योंकि हम लोग भी हाउस वाइफ हैं और घर में रहते हैं, और आजकल तो लॉकडाउन है, और लॉकडाउन में तो डॉक्टर के पास जाना भी मुश्किल हो जाता है। तो इसी तरह की होम रेमेडीज़ इस्तेमाल करने से बहुत फ़ायदा हो जाता है। तो इस कहवे को ज़रूर ट्राई करें, और मुझे दुआओं में ज़रूर याद करें। ये मेरा आज़मूदा है और इस्तेमाल किया हुआ कहवा है, तो इसलिए मैंने इसे सदका जारिया के तौर पे शेयर करा है। तो प्लीज़, अगर कोई किसी तरह का भी बीपी का, शुगर का, किसी तरह की भी कोई आप हैवी डोज दवाई लेते हैं
तो इसको इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर मशवरा कर लें। और अदरवाइज़ अगर आपको ये सब चीज़ें नहीं हैं तो आप आराम से ये कहवा ले सकते हैं। तो चलें चलते हैं इसकी तैयारी की तरफ। तो अदरक भी काट के हमने रेडी कर ली थी। और ये देखें, ड्राई बेसल लीफ भी हमने हाफ़ टेबल स्पून के करीब लिए हैं, ज़्यादा नहीं लिए हैं। मैं बार बार आपसे कह रही हूँ कि इसको बनाने से पहले इसकी क्वांटिटी का ख़याल ज़रूर रखिएगा। और क्वांटिटी अगर आपने परफेक्ट ली है तो आपका कहवा भी परफेक्ट बनेगा और आपकी सेहत के हिसाब से बनेगा। तो एक दफ़ा मैं दोबारा रिपीट कर देती हूँ। हाफ़ टी स्पून हमने दालचीनी का पाउडर लिया है, हाफ़ टेबल स्पून हमने सौंफ ली है, 4 अदद हमने सफ़ेद इलायची ली है, आधा लेमन लिया है, हाफ़ टेबल स्पून हमने तुलसी के पत्ते लिए हैं जिसे बेसल लीफ कहते हैं, और 2 इंच का टुकड़ा हमने अदरक का लिया है जिसको हमने बारीक बारीक कट करा तो 7 से 8 अदद हमारे पीस निकल कर आए। और ये हाफ़ लेमन हम लास्ट में डालेंगे जब हम कहवा रेडी कर लेंगे। कहवा जब हमारा बॉयल हो जाएगा तो हम ये लास्ट में लेमन डालेंगे। और बेसल लीफ अगर आपके आसपास फ़्रेश मिलते हैं तो बहुत अच्छी बात है, और अगर फ़्रेश मिलना मुश्किल है तो आप किसी भी पंसारी से ड्राई ले सकते हैं। और अगर आपको पंसारी से भी नहीं मिलते तो अगर फ़्रेश मिल जाते हैं तो इसको आप आराम से ड्राई करके एक बोतल में सेव भी कर सकते हैं, जार में। और अगर आपको फ्रेश जिंजर नहीं मिलती तो आप इसकी जगह ड्राई जिंजर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उसकी क्वांटिटी आप कम कर देंगे। तो क्वांटिटी बार बार बताने का मतलब ये है कि आपसे किसी भी तरह की कहवा बनाने में मसला ना हो और आसानी से आप लोग बना लें। और दूसरी तरफ हमने 3 कप पानी बॉईल करने रख दिया था। जैसे ही इसके अंदर बॉईल आएगा तो हम ये देखें बबल्स आना शुरू हो गए हैं। तो हम इसके अंदर सारे जितने भी हमने अदरक, दालचीनी, बेसल लीफ, सफ़ेद इलायची जिसे हरी इलायची भी कहते हैं, सौंफ, ये सब चीज़ें डालेंगे और सिर्फ इसको एक बॉयल देंगे। और एक बॉयल आने के बाद इसका चूल्हा बिल्कुल फ़ौरन बंद कर देंगे और ढक्कन ढक देंगे। ये देखिए हमने सारी चीज़ें डाल दी हैं और डालने के बाद इसको एक बॉयल का इंतज़ार करेंगे। और यकीन करें ये इतने मज़े का कहवा बनता है कि बच्चों को भी ये बहुत पसंद आएगा, बड़ों को भी बहुत पसंद आएगा और फ़ायदे के फ़ायदे होंगे। क्योंकि बेसल लीफ तो वैसे भी खांसी नज़ले के लिए बहुत अच्छे होते हैं। ये देखें बॉयल अच्छा सा आ गया है। और बॉयल आने के बाद हम चूल्हा बंद कर देंगे और बंद करने के बाद ढक्कन फ़ौरन ढक देंगे। ढक्कन ढकने के बाद चूल्हा बंद कर देंगे और 5 मिनट के लिए इसको ऐसे ही रखे रहने देंगे दम पर, ताकि जो हमने इसके अंदर चीज़ें डाली हैं उसके जितने भी जूसेस हैं वो पानी में हल हो जाएं। और 5 मिनट के बाद जब हम ढक्कन हटाकर देखेंगे तो कुछ इस तरह का कलर नज़र आएगा। ये देखें ज़बरदस्त सा कहवा बन के रेडी है और इसका सारा जो कलर है वो पानी में शामिल हो गया है सब चीज़ों का। और अब हम इसको कप में निकालेंगे। तो ये देखिए ज़बरदस्त सा हमारा कहवा बन गया है। और ये जो अदरक के पीस है वो आप चाहें तो एक एक कप में डाल दें, थोड़ा अदरक की एक अच्छी सी स्मेल आती रहेगी। और आप चाहें तो ना भी डालें।
तो मुझे अदरक बहुत पसंद है, तो इसलिए मैंने कहवे में डाल दी थी। और ये देखिए मज़ेदार सा हेल्दी सा कहवा बन के रेडी है। इसको ज़रूर ट्राई करें और आप यकीन करें आपको बहुत फ़ायदा पहुंचाएगी ये कहवा। और ये देखिए ये जो लेमन है इसके तकरीबन मैंने 10 ड्रॉप डाले थे, यानी 10 कतरे हर कप में डाले थे। और बाकी का लेमन भी देखिए हमारा अच्छा खासा बचा हुआ है। तो आधा लेमन लेने का मतलब ये नहीं है कि पूरा हम लेमन अच्छे से निचोड़ के डालेंगे, सिर्फ 10 कतरे डालने हैं। और ये क्योंकि 2 कप मैंने आपको दिखाए और मैंने 3.5 कप पानी रखा था, जिसमें से कुछ थोड़ा पानी कम हुआ है, तो 3 कप के करीब पानी बन गया था और थोड़ा सा पानी हमारा बच भी गया था। तो क्वांटिटी का ध्यान ज़रूर रखिएगा और इसको ज़रूर ट्राई करिएगा ताकि आप लोग भी इस मज़ेदार और हेल्दी कहवे से फ़ायदा उठा सकें। तो ये तो तैयारी हो गई कहवे की। अब हम आपको बेनिफिट्स बताते हैं जो मैंने। ये देखें, ये मैंने इस तरह की सिनेमम स्टिक यूज़ करी है। जो फोल्ट है ये खाने में इस्तेमाल नहीं होती, ये अक्सर बीमारियों के लिए होती है और इसे शुगर के पेशेंट भी इस्तेमाल करते हैं। और इसके देखें फ़ायदे कितने सारे हैं कि ये वायरस इन्फेक्शन के लिए है और टाइप 2 डायबिटिक के लिए है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन मैंने गूगल से सर्च करी थी ताकि जो भी कोई किसी को भी किसी तरह का भी एक डाउट हो इस कहवे के लिए तो वो दूर हो जाए। और एंटी डिप्रेशन के लिए है, इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। और ये देखिए हरी इलायची है, हरी इलायची भी उसके बेनिफिट देखें कितने ज़बरदस्त से हैं। और मैं आपको एक आध ही बेनिफिट्स बता रही हूँ जबकि इसके बेनिफिट्स और ज़्यादा हैं। ये भी देखिए इम्यूनिटी बूस्ट करता है और एंटी और ये देखे हैं बेज़ल लीफ, ये ड्राई बेज़ल लीफ आपको दिखा रही हूँ। ये फ्रेश बेज़ल लीफ इस तरह का होता है। ये भी देखें आपकी इम्प्रूव एनर्जी के लिए अच्छा है, रिलीफ मसल्स के लिए अच्छा है, कोल्ड रेमेडी है और इम्प्रूव ओरल हेल्थ। तो ये मैं आपको एक आधी बेनिफिट बता रही हूँ आप अच्छे। और देखिए लेमन 2 तरह की लेमन है और ये भी देखिए बूस्ट इम्यून सिस्टम है। गले के इन्फेक्शन के लिए भी लेमन बहुत अच्छा होता है। कोल्ड एंड फ्लू के लिए भी अच्छा है। और ये है देखिए सौंफ की तो बेनिफिट सभी को पता है। तो इस कहवे को ज़रूर ट्राई करिएगा और जितने भी इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स गए हैं उसको ज़रूर पढ़िएगा और इसको आगे भी दूसरों में शेयर करिएगा। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और दुआओं में ज़रूर याद करिएगा और सदका जारिया के तौर पे शेयर करिएगा। अल्लाह हाफिज़।